एक तन्हा नाबालिग के तौर पर पनागाह में रहते हुए अपनी तालीम जारी रखना मुमकिन है तुर्की में तालीम बुनियादी हक है और जो कोई भी अपनी तालीम जारी रखना चाहता है वो किसी भी उम्र में कर सकता है तुर्की में तालीम तक रसाई हासिल करने के दो तरीके हैं पहले तरीके को फॉर्मल लर्निंग कहा जाता है इसका मतलब है कि दूसरे तलबा के साथ स्कूल के क्लासरूम में कोर्सेज लेना दूसरा तरीका फासलाती तालीम कहलाता है जहां आप इंटरनेट पर कोर्सेज की पैरवी करते हैं और इसके बाद इम्तहान देते हैं अगर आप अपनी तालीम जारी रखना चाहते हैं तो आपको अपने वकील को मुतला करना चाहिए जो आपकी उम्र और सबका तालीमी सतह के मुताबिक रस्मी या फासलाती तालीम के मौाक़ तलाश करने में आपकी मदद कर सकता है आप जबान के कोर्सेज खेलों की सरगर्मियों पिकनिक्स और अपनी पन्ह गा के जेर एहतमाम दीगर समाजी सरगर्मियों में भी हिस्सा ले सकते हैं तुर्की में अपनी तालीम जारी रखने का पहला कदम यह मालूम करना है कि आपको किस ग्रेड में रखा जाएगा आपकी पनाह गाह में काम करने वाले अफसरान के साथ आपकी मुकम्मल शुदा तलीम की दस्तावेजात शरीक करना मददगार है अगर आपके पास इस किस्म की दस्तावेजात नहीं है तो वजारत तालीम आपके ग्रेड की सतह का तयन करने के लिए एक इम्तिहान लेगी अगर आपकी उम्र छह से चौदह साल के दरमियान है तो आपको अपनी इब्तदाई और सानवी स्कूल की तालीम रस्मी तालीम के जरिए मुकम्मल करनी चाहिए अगर आपकी उम्र 15 साल और इससे ज्यादा है और फिर भी आपको अपनी इब्तदाई और सानवी स्कूल की तालीम मुकम्मल करने की जरूरत है तो आप इसे सिर्फ फासलाती तालीम के जरिए ही मुकम्मल कर सकते हैं अगर आप 14 से 18 साल की उम्र के, के जवान हैं और पहले ही इब्तदाई स्कूल और सेकेंडरी स्कूल मुकम्मल कर चुके हैं तो आप अपनी हाई स्कूल की तालीम रस्मी तौर पर या फासलाती तालीम के मॉडल के जरिए मुकम्मल कर सकते हैं तुर्की में तालीमी जबान तुर्की है अगर आप तुर्की जबान को अच्छी तरह से नहीं जानते हैं तो आपको हम आहंगी की क्लासेस नामी क्लासों में शिरकत करने की जरूरत पड़ सकती है एक या दो सेमेस्टर के के बाद आप दूसरे तुल्बा के साथ अपने ग्रेड में शामिल होंगे हाई स्कूल से फारेल होने के बाद मुमकिन है कि आप यूनिवर्सिटी जाने के बारे में सोचें पहला कदम गैर मुल्की तलब इलम का इम्तिहान देना और जिस यूनिवर्सिटी में आप शिरकत करना चाहते हैं इसकी कामयाबी के स्कोर हासिल करना है तुर्की में यूनिवर्सिटी की तालीम तक रसाई के बारे में मज़ीदूमत के लिए मेहरबानी तुर्की में पना गुजीनों के लिए मालूमी पोर्टल का शनाख्त के मराहल और पना गह के तय के साथ साथ तनहा नाबालिगों की मदद करता है बशमूल इन तमाम कार्रवाई में इनके साथ शामिल होना है रेफ्यूजी राइट टर्की सबक नाबालिगों के लिए इजाफी खदमेश अगर आप तनहा नाबालिग या सबक नाबालिग हैं तो आप आर आर टी की मखसूस हॉटलाइन से रहा कर सकते हैं सुबह दस बजे से शाम 5 बजे के दरमियान प्लस नाइन जीरो, फार फार जीरो, फार जीरो, फार जीरो फार अरबी फारसी और दरी जबानों में रसाई मुमकिन है यह वीडियो मुकम्मल तौर पर मालूमती मकासद के लिए है जिसे गैर मुनाफा बख्श रेफ्यूजी सॉलिडिटी नेटवर्क ने रेफ्यूजी राइट्स टर्की के इश्तराक से तैयार की गई है